फ्राइड राइस बनाना पड़ा भारी मेरे और मेरी बहन को, क्योंकि रात में मुझे भूख लगी थी। एंड समझ लो, रात की भूख, रात की क्रेविंग्स, आई लव देम। तो हमने सोचा घर में जितनी भी बची कुची सब्जियां हैं उनसे बना लेते हैं फ्राइड राइस। सब कुछ हो चुका था, सारा सब्जी डल चुका था, सारी फ्राइड राइस बन चुकी थी। बट जब हम लोग परस रहे थे तभी मम्मी आ गई, एंड जो बाद में डांट पड़ा। बट ये फ्राइड राइस डांट के बाद भी इतना यमी लग रहा था।